सो वी हैव डन टिल द मिल्की पाथ, द आकाश गंगा जिसको हम बोलते हैं. सो हमने ये भी कर लिया था कि जो स्टार्स है दे आर द ह्यूज बॉडीज एंड दे आर मेड अप ऑफ गैसेस एंड डस्ट. ठीक है, दे आर मेड अप ऑफ डस्ट एंड गैसेस, फाइन. एंड दे लुक वेरी टाइनी एंड वी हैव डन द कॉन्स्टेलेशन. व्हाट डू वी मीन बाय कॉन्स्टेलेशन? द ग्रुप ऑफ स्टार्स दैट फॉर्म अ वेरियस काइंड ऑफ पैटर्न्स. ठीक है, सो नाउ मूव विद द सोलर सिस्टम. So as you can see, this is the image of solar system on the screen. Okay, so I have also told you that what do we mean heliocentric theory and the geocentric theory we have done yesterday, right? So our solar system is comprises of what? So what is our solar system comprises of? So as you can see here, we have this sun, then we have second planet Mercury, then third Venus, Earth, Mars. Then we have this asteroid belt, okay, then Jupiter, then Saturn, then Uranus, then Neptune. So we have this formation, right? And these all are in a gravitational power force which hold the sun is the head of the family. Hum ghar pe kehte na, hamare head of the family is hamare dadu ya hamare papa. So in this solar system, the head of this solar system family is the sun, okay, which body is controlling the sun. And around the sun, every part of the planets, every planet moves, and that they move in an elliptical path that is called orbit. Elliptical path, that circular path, that is called orbit, in which everybody moves, okay. And these all planets, like the various celestial bodies, I have told you yesterday what are celestial bodies. Celestial bodies are those bodies or those things which have their own light and heat, which emits their own light and heat. Those are our celestial bodies. And then planets, satellites, asteroids, comets, and meteors. ये जो है ये term कहाँ से आई है? This is a Latin word, ठीक है? जिसका word था sol, this meaning is sun. Sol is a Latin word that means sun. And the solar deity, ancient Rome में जो है इसको जो है वो ancient Rome का they preaches like sun को पूजा करते थे. Like in Hindu dharma mein bhi we preach sun, right? Hum Hindu dharma mein bhi sun ki puja karte hain, right? We also preach sun. Hum sun ki puja karte hain, hum sun ko bhagwan mante hain, suraj devta, right? So we preach sun also. So like this also Rome mein bhi kya tha, they used to preach sun. So sun, it is the heaviest among the solar system. Sabse bada hai ye. ठीक है, ये है, इट इज अ बर्निंग बॉल विच इज अ बॉल ऑफ हॉट बर्निंग गैसेस. इसमें जो है बहुत हॉट गैसेस है, ठीक है. एंड ये सबसे नियरेस्ट है सन के, तब अर्थ के. दैट इज व्हाई जो सन है हमें बड़ा दिखता है. व्हाई? बिकॉज इट इज नियरेस्ट टू द अर्थ. द लाइट फ्रॉम द सन जो है, जो लाइट जो सन से जो अर्थ तक आती है, इट टेक्स हाउ मेनी टाइम? इट टेक्स 8 मिनट्स. अप्रोक्सीमेटली वॉट टाइम? इट टेक्स 8 मिनट्स ओनली, ठीक है. एंड हमने लाइट ईयर पढ़ा था, द डिस्टेंस ट्रेवल बाय अ लाइट इन अ ईयर, दैट इज योर लाइट ईयर. ओके, इन योर बुक व्हाट इज रिटन देयर? इन योर बुक व्हाट इज रिटन देयर? दे हैव रिटन दैट सोलर फैमिली बिकॉज इट्स अ ग्रेविटेशनल पावर होल्ड्स टुगेदर अदर मेंबर्स ऑफ द सोलर सिस्टम. सो व्हाट इज दैट? अब आपने कभी सोचा दैट अर्थ जिस सन है, सन के आसपास जो है सभी प्लैनेट इसे मूव कर रहे हैं. व्हाई दे आर मूविंग? हाउ दे आर मूविंग? दैट दे आर मूविंग विद द ग्रेविटेशनल फोर्स व्हिच इज होल्डेड बाय द सन. सन हैज अ ग्रेविटेशनल पावर व्हिच होल्ड ऑल द प्लैनेट्स टू मूव अराउंड इट्स इलेप्टिकल पाथ. द सन इज हैविंग दैट ग्रेविटेशनल पावर. ओके, the sun is a gigantic flaming ball which is having a hot gases, which is comprises of all the hot gases, and it is also having the gravity. It also produces energy and heat and light. So what is sun all about? Sun is the head of the family. It is having the gravitational force. It is having the gravitational power which holds all the planets around it, right? Secondly, what it is? It is a gigantic or giant. It is a giant heavy ball having hot gases and which is having
lot of energy, lot of heat and lot of gases in it. Okay. And ab iska kitna bada hai ye? What is the diameter? It is, the diameter is 13,92,000 kilometer. What is the diameter of a sun? Sun ka diameter kitna hai? 13,92,000 kilometer. Theek hai? About 109 times more than the diameter of the earth. हमारी अर्थ का डायमीटर से जो अर्थ का 109 टाइम जो है डायमीटर क्या है, बड़ा है. फाइन, जो अर्थ कितना है, सो हमारा जो सन है इट इज 13,92,000 उसका क्या किलोमीटर डायमीटर है और अर्थ से 109 टाइम्स बड़ा है. ठीक है, एंड इसका मास कितना है, इसका मास है 3,33,000 टाइम्स जो है अर्थ के मास से. सोचो डायमीटर है 109 टाइम्स ज्यादा एंड जो इसका मास है कितने टाइम्स ज्यादा है, 3,33,000 टाइम्स जो है अर्थ से ज्यादा मास है हमारे सन का. ठीक है, एंड इसमें 99.86% जो है टोटल मास जो है पूरे सोलर सिस्टम का है. सोचो जो सन कितना बड़ा है एंड प्लैनेट्स बाकी कितने छोटे हैं, क्योंकि अगर 99.86 जो परसेंटेज ऑफ जो मास है ना वो अर्थ जो सन का है उनसे बड़ा है. 99.86% जो मास है सन का सभी प्लैनेट से ज्यादा बड़ा है. अर्थ से मास कितना है 3,33,000 ज्यादा. ठीक है, एंड कितना डायमीटर ज्यादा है अर्थ का 109 टाइम्स. ठीक है, और पूरे प्लैनेट से जितने भी सोलर सिस्टम के प्लैनेट्स उससे कितना ज्यादा इसका पोर्शन है, दैट इज 99.86%. ठीक है, सो उन सबसे सबसे ज्यादा बड़ा क्या है, सन है. ठीक है, जो 8 प्लैनेट्स है वो क्या है, सन के अराउंड ऐसे रिवॉल्व करते हैं. ठीक है, ऐसे घूमते हैं सन के आसपास. ठीक है, किस पे, एन इलेप्टिकल पाथ. ऑन विच पाथ, ऑन द इलेप्टिकल पाथ विच इज नोन एज योर ऑर्बिट. ठीक है, जो हमारा सन है ये क्या है, इट इज अ सोर्स ऑफ एनर्जी फॉर लाइफ ऑन अर्थ. ठीक है, सन क्या सोर्स ऑफ एनर्जी है, इसके अबाउट 3/4 ऑफ द सन मास कंसिस्ट ऑफ हाइड्रोजन व्हाइल द रेस्ट इज मोस्टली हीलियम. ठीक है, सी कौन कौन से गैसेस वी हैव इन द सन, इट इज कंसिस्ट ऑफ हाइड्रोजन एंड मोस्टली द हीलियम. And the sun surface है वो क्या है, dark patches of sunspots. There's a patches of gas that looks dark since they are cooler than their surrounding. जब वो ठंडी थी तो वो जो black patches, अब आप देखो जब आपका लावा निकलता है गरम, है ना, when the lava comes out from the volcano, तो वो क्या होता है, red hot. जैसे वो ठंडा होता है तो क्या होता है, black हो जाता है. Same like this, जो ठंडी gases है वो क्या हो गई है, काली पड़ गई है. ठीक है, सो नाउ कम्स अवर प्लैनेट. सो व्हाट प्लैनेटरी बॉडीज वी हैव, सो वी हैव प्लैनेट, जो वर्ड है वो कहां से आया है, प्लैनेट वर्ड कम्स फ्रॉम ग्रीक व्हिच मींस वैंडरिंग स्टार्स. वैंडरिंग क्या होता है, जो घूमते हैं, वैंडर कहते हैं ना, वेयर आर यू वैंडरिंग, वेयर आर यू वैंडरिंग, है ना, देयर इज अ प्रोनंसिएशन ऑफ वैंडरिंग इज वैंडरिंग और वैंडरिंग. ठीक है, तो आप कुछ भी बोल सकते हो. सो व्हाट इज द ग्रीक वर्ड, it is wandering stars. So wandering stars or wandering star, क्यों, क्योंकि वो अर्थ के आसपास से घूमते रहते हैं, so that is why they are known as the wandering stars. Okay, and जो planets है ये भी heavenly bodies है जो which revolve around the earth on the elliptical path, that is your orbit. Earlier it was considered there was a 9 planet in solar system. ठीक है, but बाद में क्या हो, जो Pluto को क्या है declassified कर दिया from being a planet. पहले we have 9 planets, but बाद में Pluto को उन्होंने हटा दिया कि Pluto को we don't consider as a planet. So हमारे planets में 2 groups fall करते हैं, inner planets and outer planets. अब जो inner planets वो है जो asteroid belt के अंदर वाले हैं, that is your Mercury, Venus, Earth and Mars. So inner planets वो है जो asteroid belt के आगे वाले हैं, ठीक है, which is nearer to the sun. Outer planets are those planets which comes after, behind the asteroid belt. जो asteroid belt के पीछे वाले planets हैं, those are our
outer planets, and those are our Jupiter, Saturn, Uranus, and what we have? We have Neptune. Okay. So between inner and outer planets, as I told you, see, ये inner planets हैं आपके. These are your outer planets. ठीक है. अब इन दोनों के बीच में ये जो है हमारा, this is what our asteroids. These are what our asteroids. So इन दोनों के inner and outer planets के बीच में जो एक ring like structure है, which is made up of rock, metal. These are called asteroid. And that which is covers in the orbital path, this is your asteroid belt. This ring is called as asteroid belt. And these asteroids are made up of what? These are made up of rock and metal. Fine. So inner planets क्या है जो Earth के बिल्कुल पास है, like this, like we have Mercury, Venus, Earth and Mars. And after that we have Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. ठीक है. So these are our outer planets. Got it? Then we have further planets. Okay, so we will study that later. So let's see what your book have written on the planet note. So what are they saying? They're saying planets are the celestial bodies. So celestial bodies, everybody know, what do we mean by celestial bodies? So celestial bodies are those bodies which do not have light. Celestial bodies are there, those bodies which do not have light, heat and their own, but appear to be shine because they are taking light and energy from the sun. ठीक है. They reflect their energy from the sun. Okay. The International Astronomical Union, उन्होंने जो है ये following जो है grounds रखे हुए हैं. ठीक है. Condition for any solar system, body of qualified as a planet. अब एक जो planet है, एक जो गोला है, इसको planet show करने के लिए what they have to pass from certain test. अब होता है ना कि जैसे आपको 5th से 6th में आने के लिए, ठीक है, यू हैव टू कम 5th से 6th में आने के लिए आपको भी एनुअल एग्जाम्स देने पड़ते हैं, आपको रिपोर्ट कार्ड आपको पास करना पड़ता है. सेम प्लैनेट को प्लैनेट शो करने के लिए दे हैव टू पास सम टेस्ट दैट इट मस्ट बी अ सेलेस्टियल बॉडी ऑर्बिटिंग अराउंड द सन. वो सन के आसपास घूमना चाहिए. ठीक है. उसके पास उसका इनफ वेट होना चाहिए. ठीक है. उसकी ग्रेविटेशनल फोर्स होनी चाहिए उसकी खुद की. उसकी राउंड शेप होनी चाहिए. ठीक है. उसका जो नेबरिंग ऑर्बिट है वो भी होना चाहिए. ठीक है. उसका ऑर्बिट भी, नेबरिंग ऑर्बिट भी, उसके आसपास भी कोई चीजें घूम सके. जैसे हमारी जो अर्थ के अराउंड सैटेलाइट है, मतलब अर्थ के आसपास एक ऑर्बिट है, तभी सैटेलाइट जो अर्थ के आसपास ऐसे रिवॉल्व करती है. ठीक है. और जो प्लैनेट्स और सेलेस्टियल बॉडीज है जो ऑर्बिट करते हैं, जो अर्थ के आसपास ऐसे रिवॉल्व करते हैं, ठीक है, इन ऑर्डर टू द डिस्टेंस जो है, मर्करी फर्स्ट पे आता है, सेकंड पे वीनस आता है, थर्ड पे अर्थ आता है, फोर्थ पे मार्स आता है, देन जुपिटर, देन सैटर्न, देन यूरानस एंड नेपच्यून. ठीक है. ये सभी प्लैनेट्स क्या है? स्फेरिकल इन शेप. सभी प्लैनेट्स क्या है? स्फेरिकल इन शेप. ये सर्कुलर शेप में है, जिसमें मर्करी है वो स्मॉलेस्ट प्लैनेट है एंड जुपिटर जो है लार्जेस्ट प्लैनेट है. ठीक है. मर्करी इज द स्मॉलेस्ट प्लैनेट एंड द जुपिटर इज द लार्जेस्ट प्लैनेट. एंड जो प्लैनेट्स है वो जनरली टू मेन कैटेगरीज में डिवाइड होते हैं, लार्ज लो डेंसिटी गैस जायंट्स एंड स्मॉलर रॉकी टेरेस्ट्रियल्स. ठीक है. तो दो कौन से हैं? एक तो लार्ज विद लो डेंसिटी गैस जायंट्स and second is smaller and rocky terrestrial. So these two kinds of they have. The four terrestrial jo hai hamare wo kaun kaun se planet hai? Those are Mercury, Venus, Earth and Mars. Jo hamare four terrestrial jo hai hamare planets wo kaun se hai? Those are our Mercury, Venus, Earth and Mars. And the hamare four jo gas wale jo planets hai jisme we have lot of gas, that is जुपिटर, सैटर्न, नेपच्यून एंड यूरानस. फाइन. सो द फोर प्लैनेट्स विद हैविंग द लॉट ऑफ गैसेस, जिसमें सिर्फ गैसेस वाले प्लैनेट्स हैं, जिसमें वी डोंट हैव एनी टेरेस्ट्रियल, लाइक नो लैंड, नो रॉकी टेरेस्ट्रियल, वी हैव दैट प्लैनेट इज जुपिटर, सैटर्न, यूरानस एंड नेपच्यून. एंड ये सभी प्लैनेट्स जो है अपने एक्सिस पे भी स्पिन करते हैं, अपने एक्सिस पे, लाइक ऐसे सपोजली हमारा ये एक्सिस है, लाइक दिस इज अवर अर्थ, तो इस ऐसे भी ये क्या करते हैं? रोटेट करते हैं. ठीक है. दिस ऑल्सो रोटेट ऑन इट्स ओन एक्सिस, जिसको हम कहते हैं
rotation, when the earth moves or any planet moves on its own axis, that is known as your rotation. And उनका जो जब वो पूरा एक rotation supposedly हमने ऐसे start करा, ठीक है? तो when they suppose हमने ऐसे start करा, तो this rotation, the one full rotation is your will cover your one day, 24 hours में that will cover your one day, ठीक है? And one complete rotation जो sun की जो वो पूरा revolution पूरा cover, suppose this hand is sun, and अगर पूरा एक revolution cover कर देते हैं तो दिस इज योर ईयर. सो इट टेक्स 365 days and 6 hours. दिस इज 365 days and 6 hours में उनका जो है एक साल कंप्लीट होता है. ओके, सो आई विल स्टॉप हेयर. फाइन, एंड फर्दर वील डू इट इन द नेक्स्ट क्लास. ओके, थैंक यू सो मच.